लोग ना फिर इनसिक्योर भी होते हैं इन सब चीजों से। हाँ। तो यू हैव टू डिफेंड योर इमेज। ऐसे लड़की में तेरे को क्या बोला तूने? किसी लड़की के लिए ना इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे ये चीज बोल देना कि भाई इन दोनों का चक्कर चल रहा है। आई विल टेक योर स्टैंड एज अ फ्रेंड, एज अ वुमेन, क्योंकि कह दो कि ये झूठ है। नहीं नहीं खेल सकता भाई, तू फिजिकल आएगा। अबे तूने टक्कर दी है, पहले तूने मुझे टक्कर दी है। मारना खड़ा हूं, क्या चीज कर रहा है? मारना खड़ा हूं। इस चिल्लाती हुई नर प्लस नारी के मिक्सन का नाम है अनुराग UK07 राइडर और लोग इसको प्यार से बुलाते हैं बाबू। बाबू भैया। गाइस तुम एक बार इस कंकाल को देखो, ये है बाबू भैया और ये जिससे लड़ रहा है उसका नाम है तहलका। और बाबू भैया इस बंदे को फोर्स कर रहे हैं। मारना खड़ा हूं, क्या चीज कर रहा है? मारना खड़ा हूं। ओ बाबू भैया कॉन्फिडेंस की झांट, सामने वाले का नाम तहलका है, मारने लगाना तो गाड़ में हाथ देकर फेफड़ों में तहलका कर देगा। मुझे तो लगता है बाबू भैया को उत्तराखंड के जंगलों से रेस्क्यू किया गया है। ये वो बेचारा चुपचाप घास खा रहा होगा, किसी ने साले की गर्दन पकड़ी और बिग बॉस नाम के जू में डाल दिया। और आज मैं इसी लाचार और बेबुद्धि जीव के ऊपर बात करने वाला हूं, तो इंट्रो देखो और स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैं बताता हूं बाबू भैया बिग बॉस क्यों आए। पहले जो छपरी गया था एलविश यादव, तो बाबू भैया ने उसको फुल सपोर्ट किया, अपनी वीडियो से ज्यादा उसको जिताने के लिए एफर्ट मारा और वो जीत भी गया। बाबू भैया ने सोचा क्यों ना मैं भी बिग बॉस जाता हूं, बाद में एलविश सिस्टम करते हुए आएगा, बाबू भैया जीत जाएगा, बहुत फेम मिलेगा, बहुत पॉपुलैरिटी मिलेगी। लेकिन नहीं, भाई को अंदर जाने के बाद बाहर आने से पहले ही पॉपुलैरिटी मिल गई। आप लोग इतने ज्यादा फेमस हो चुके हो कि आजकल अगर मैं इंटरनेट पे ऐसे बकरा टाइप करता हूं तो अनुराग आपका फेस आ जाएगा। वक्त आने पर जब बाबू भैया के पत्ते दिखेंगे ना, तो हर एक बंदा थोड़े से शौक में रहेगा कि बाबू भैया ये क्या था। रिलैक्स गाइस, ये जोकर वाले पत्ते की बात कर रहा है और मुझे लगता है बाबू भैया तेरा वक्त आ चुका है, तो जरा इसका वक्त देख लेते हैं। मैं यहाँ पर बहुत परेशान हो चुका हूँ। घर छोड़ना चाहते हैं? जी बिग बॉस, अपनी इच्छा से घर छोड़ना चाहेंगे ना? अगर ये चीजें चलती रही बिग बॉस तो मैं नहीं सरवाइव कर पाऊंगा बिग बॉस। बंदा थोड़े से शौक में रहेगा कि बाबू भैया ये क्या था। यार मैं तो पक्का शौक में आ गया। बाबू भैया क्या था ये? पहले तुम दूसरों की फुक्के पर चढ़कर बिग बॉस में आ जाओ और जब फटने लगे तो बोलोगे मैं सहन नहीं कर पाऊंगा। तुझे क्या लगता था बिग बॉस अपनी छाती से लगाकर तुझे अपना निप्पल चुसवाएगा? बिग बॉस है वो बंदा, तेरी गांड भी मारेगा और पैसे भी नहीं देगा, और वैसे वो मार भी रहा है। ठीक है। अनुराग डोभाल का अस्तित्व किसकी वजह से है? ब्रोसेना की वजह से है ना? ब्रोसेना ना हो तो कौन जानता है अनुराग डोभाल को? ये बता दीजिए। नहीं बिग बॉस, मेरा अस्तित्व ब्रोसेना की वजह से नहीं है। मेरा अस्तित्व मेरी मेहनत और मेरे परिश्रम के कारण है। क्या बात कर रहे हैं? वो लोग जस्ट कमाल हो गया। सपोर्ट करते हैं बिग बॉस। अपने फैंस को भी आप डिस्काउंट कर रहे हैं एकदम। बिग बॉस डिस्काउंट नहीं कर रहा हूँ, वो लोग मेरे स्ट्रगल और मेरे करियर, मेरी लाइफ लाइन को सपोर्ट करते हैं बिग बॉस। मैं यहाँ पर जो कुछ हूँ वो शायद वो, और मेरे फैंस भी जो लोग अरे यहाँ आप पर समझने की कोशिश कीजिए, आपको बड़ा किसने बनाया है? उन्होंने ही बनाया है बिग ना। बॉस हमेशा मैं ये बोलता आया हूँ शो में, डे 1 से बिग बॉस। हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। भाई पता नहीं चलता भैंचोदे बंदा मासूम है, भोला है, दोगला है या अखंड चूतिया है। मुझे लगता है बिग बॉस में जाने के बाद इसने अपने बाल नहीं धोए, जिसकी वजह से इसके बालों में जुएं पड़ गई जो इसको कुछ सोचने नहीं दे रही। तुम खुद देखो यार, ये बंदा ऐसा नहीं लगता रोड साइड कैंप लगाकर बाल बढ़ाने वाला तेल बेचता हो। ये तेल लगाइए, ये तेल आएगा, यूज करके देखिए, उसका रिस्पॉन्स भी मिल जाएगा। और क्या पूरे दिन ब्रोसेना लगा रखा है? भैंचोद गांड में डाल ले ब्रोसेना। और ब्रोसेना का इतना ही दुख है तो बिग बॉस में कहीं को आया? उनके लिए तो एक नई कार 4-5 गर्लफ्रेंड ले जाकर किसी भी गली के नुक्कड़ पर मीटअप कर लेता। कम से कम तेरे साथ ये तो ना होता। वैसे बेटा तू बाइक चलाता है ना? हाँ जी। दिमाग भी चलाया कर, उससे भी फायदा होगा। मुझे लगता है बाबू भैया की हरकतों के अलावा बाबू भैया को टारगेट भी किया जा रहा है। सोचो, सलमान खान के 2 आण जो खुजाने के अलावा और किसी काम के नहीं आए, सलमान खान ने उनको बुलाकर जोकर के मजे ले लिए। इस घर में चाय सबसे ज्यादा किसको पसंद है? तो बाबू भैया सबके लिए चाय बना ला। ठीक है। ये है सना रईस खान और बाबू सातवीं फेल इसको ये समझा रहा है कि गेम कैसे खेलना है। तो हमारे घर से कोई नहीं जाएगा, ये समझा रहा हूँ। थोड़ा समझा कर चीजें। तुम एक बात बोलो, तुम समझाने से पहले अपनी बात को खुद समझ लो। करा ली बेइज्जती? अबे सब्जियों से निकले हुए कीड़े, लॉयर है वो, तुझ पर ज्यादा ज्ञान चोदने का केस लगाएगी और जीत भी जाएगी। क्या मार चौध रहा है सच्ची में? ऑफ कोर्स। आई एम सॉरी बाबू। ठीक है।